का आभार प्रस्तुत करना चाहती हूँ और अपने काव्य पाठ की शुरुआत इन पंक्तियों से करना चाहती हूँ, क्योंकि ये पहला ऐसा अवसर है जब मैं किसी मंच से अपना कविता पाठ कर रही हूँ। तो शुरुआत में कहूँगी कि कुछ किस्से और कुछ ख्वाब मेरे तुमसे सजियाना चाहती हूँ, बरसों से बंद किवाड़ों को थोड़ा सरकाना चाहती हूँ। खुद ही लिखती खुद ही पढ़ती, खुद ही लिखती खुद ही पढ़ती, खुद ही बुनती खुद ही सुनती, ख्यालों की आवाजाही को नए पंख लगाना चाहती हूँ, ख्यालों की आवाजाही को नए पंख लगाना चाहती हूँ। अब अपनी ये बहुत पुरानी रचना जो कि मुझे खुद को बहुत पसंद है, पता नहीं आप लोगों को ये पसंद आएगी कि नहीं आएगी, वो तो आप लोगों की तालियों से ही पता चलेगा। कि ये जो मेरी कविता है ये प्रेम रस से भीगी हुई है। हर व्यक्ति कभी ना कभी तो इस दौर से गुजरता ही है और सभी के प्रेम सार्थक तभी होता है जब उन्हें संपूर्ण रूप से समर्पण मिलता है। तो एक स्त्री बन के लिए समर्पण की क्या शर्तें हैं वो आप सभी आज जान जाएंगे। तुम मेरे अनुराग का आधार जो बन सको तो, तुम मेरे अनुराग का आधार जो बन सको तो, आस्था के फूल बिखरे हैं जो सारे चुन सको तो, आस्था के फूल बिखरे हैं जो सारे चुन सको तो, तुम मेरे इस मन मलिन को, तुम मेरे इस मन मलिन को मन से जो स्वीकार कर लो तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं, तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं। मेरे इस घायल हृदय के, मेरे इस घायल हृदय के तुम जो मरहम बन सको तो, जिंदगी ने जो दिए वो घाव सारे भर सको तो, मन की इस बंजर जमी पर, ओ मन की इस बंजर जमी को तुम अगर उर्वार दो तो, मैं तुम्हारे हाथ फिर सर्वस्व अपना सौंप दूं, मैं तुम्हारे हाथ फिर सर्वस्व अपना सौंप दूं। अगली पंक्तियां देखिए कि तुम मेरे जज्बात मेरे बिन लिखे जो पढ़ सको तो, तुम मेरे जज्बात मेरे बिन लिखे जो पढ़ सको तो, घर में जातक हृदय के स्वाति जल तुम बन सको तो, घर मेरे चातक हृदय के स्वाति जल तुम बन सको, तुम मेरे इस मन पे अपने मन का जो अधिकार कर लो तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं, तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं। जिंदगी के कोहरों में धूप बन संग चल सको, जिंदगी के कोहरों में धूप बन संग चल सको, ख्वाब में देखा कभी जो रूप वो ही धर सको तो, ख्वाब में देखा कभी जो रूप वो ही धर सको तो, तुम मेरे इस मन को, तुम मेरे इस मन को गर खुद में अंगीकार कर लो तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं, तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं। और जो भारतीय स्त्रियां हैं उनके समर्पण की एक विशेष जो शर्त रहती है वो इन पंक्तियों में आपको पता चलेगी। अग्नि को साक्षी बनाकर हाथ मेरा धर सको तो, अग्नि को साक्षी वेद मंत्रों की ध्वनि में तुम मुझे जो भर सको तो, वेद मंत्रों की ध्वनि में तुम मुझे जो भर सको तो, अग्नि को साक्षी बनाकर हाथ मेरा धर सको, तुम मेरा सर्वस्व जो हो, तुम मेरा सर्वस्व जो स्वयं में अंगीकार कर लो तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं, तुम मेरा सर्वस्व जो स्वयं में अंगीकार कर लो तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं। अब ये अंतिम 4 पंक्तियां हैं, इस पर
आप सभी विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि प्रेम सार्थक तभी होता है जब ये समर्पण सिर्फ एक तरफ से नहीं, दोनों तरफ से हो। तो बस ये अंतिम पंक्तियां हैं कि 7 जन्मों का ये बंधन सुनती आई हूँ सदा, 7 जन्मों का ये बंधन सुनती आई हूँ सदा, एक तरफा हो समर्पण तो भला कैसा मजा, एक तरफा हो समर्पण तो भला कैसा मजा, तुम अगर पूरे हृदय से एक जन्म मेरे नाम कर दो, तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं, तो तुम्हारे हाथ में सर्वस्व अपना सौंप दूं। अब मैं एक सैनिक के हृदय की आवाज आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। हाँ ये बर्फीली हवाएं तन में सुइयों सी चुभे, हाँ ये बर्फीली हवाएं तन में सुइयों सी चुभे, और जम गया है ये लहू धमनियों में दौड़ता, कि जम गया है ये लहू धमनियों में दौड़ता। सांस अंतिम चल रही है, सांस अंतिम चल रही है, पर हौसला जिंदा अभी, सांस अंतिम चल रही है पर हौसला जिंदा अभी, है धधकती आग दिल की बस तुझे है सौंपनी, कि है धधकती आग दिल की बस तुझे है सौंपनी। बर्फ की चादर को ओढ़े नींद गहरी सो गया, बर्फ की चादर को ओढ़े नींद गहरी सो गया, और तन तिरंगे में लिपटने को मेरा बेताब है। अब वतन की शानिश तेरे ही हाथों में है, मैं तो अब चल पड़ा अंतिम सफर के वास्ते, कि मैं तो अब चल पड़ा अंतिम सफर के वास्ते। आखिरी एक इल्तिजा है, कि आखिरी एक इल्तिजा है अब तुम्हारे वास्ते, कि मौत पर मेरी सियासत देखना कोई ना हो। बर्फ की इस कब्र में चैन से मैं सो रहूं, बर्फ की इस कब्र में चैन से मैं सो रहूं, कि रूह छिलने का तमाशा देखना कोई ना हो, कि रूह छिलने का तमाशा देखना कोई ना हो। और एक जो मन से निकली आवाज है कि मेरी बीवी बच्चों और माँ के आंसू पोंछना, कि मेरी बीवी बच्चों और माँ के आंसू पोंछना, पर दर्द दिखने का तमाशा देखना कोई ना हो, दर्द दिखने का तमाशा देखना कोई ना हो। याद रखना इस शहादत को है मेरे हम वतन, याद रखना इस शहादत को ओ मेरे हम वतन, देश बिकने का तमाशा देखना कोई ना हो, पर देश बिकने का तमाशा देखना कोई ना हो। गर्म रेती हो या फिर बर्फीली हो चोटियां, गर्म रेती हो या फिर बर्फीली हो चोटियां, सरहिंद की हिफाजत में कमी देखना कोई ना हो, सरहिंद की हिफाजत में कमी देखना कोई ना हो। अब एक कविता, गीत या जो भी कुछ कह लीजिए, मन से निकली हुई आवाज़ है कि नए वर्ष के ऊपर एक रचना है जो कि हम हर साल नए वर्ष पे कुछ ना कुछ प्रतिज्ञा लेते हैं, कुछ प्रण करते हैं। 2-4 दिन वो हमारे मन में वो सारे वादे अपने खुद से किए हुए वो जिंदा रहते हैं, लेकिन समय बीतने के साथ साथ ही, क्योंकि हम लोगों की एक बहुत बड़ी कमजोरी है कि हम लोगों के अंदर आलस से बहुत भरा पड़ा है और सब कुछ दूसरे के कंधे पे सौंपने की हमारी बहुत बड़ी आदत है, बहुत गंदी आदत है कि सब सोचते हैं कि दूसरा ही कोई कुछ कर लेगा, कुछ परिवर्तन कोई दूसरा ही कर डालेगा। तो ऐसा ही कुछ जो मेरे मन से निकली आवाज़ है, पता नहीं ये क्या है, आप लोग देखिए कि नए वर्ष में नव आशा के दीप जलाना बाकी है, नए वर्ष में नव आशा के दीप जलाना बाकी है, मन के हर एक कोने से तम दूर भगाना बाकी है, मन के हर एक कोने से तम दूर भगाना बाकी है। नव प्रभात का नया सवेरा जगमग हो जाए जग सारा, नव प्रभात का नया सवेरा जगमग हो जाए जग सारा, इस नव उजास को हारे हर उड़ तक पहुंचाना बाकी है, इस नव उजास को हारे हर उड़ तक पहुंचाना बाकी है। कि गए साल जो ठाने थे पर अब तक न शुरुआत हुई, गए साल
ठाने थे पर अब तक ना शुरुआत हुई, उन सभी अधूरे कामों को परवान चढ़ाना बाकी है। उन सभी अधूरे कामों को परवान चढ़ाना बाकी है। कुछ नया ठानने से पहले आलस से त्यागने की ठाने, कुछ नया ठानने से पहले आलस से त्यागने की ठाने, इस बीमारी को पहले शमशान दिखाना बाकी है, कि इस बीमारी को पहले शमशान दिखाना बाकी है। हमने जो स्वप्न सजोए हैं भारत को स्वर्ग बनाने के, कि हमने जो स्वप्न सजोए हैं भारत को स्वर्ग बनाने के, उन सपनों को जमी हकीकत की दिखलाना बाकी है। हमने जो स्वप्न सजोए हैं भारत को स्वर्ग बनाने के, उन सपनों को जमी हकीकत की दिखलाना बाकी है। कि होगा नवनिर्माण राष्ट्र का, होगा नवनिर्माण राष्ट्र का कब से सोचे बैठे हैं, कि बाकी सब तैयार कि बस प्रथम बढ़ाना बाकी है। पूरी ताकत से जुटे अगर हर कोशिश हो ईमान भरे, पूरी ताकत से जुटे अगर हर कोशिश हो ईमान भरे, ना हाथों की है कमी यहाँ और वहीं उर्वर है बड़ी, कि ना हाथों की कमी यहाँ और वहीं उर्वर है बड़ी। ना शर्त बड़ा है करने की, ना शर्त बड़ा है करने की, सामर्थ्य हो जितना काफी है। हर दिल में जिम्मेदारी का एहसास जगाना बाकी है, कि हर दिल में बस जिम्मेदारी का एहसास जगाना बाकी है। कि अच्छे दिन की तैयारी के कुछ हम भी भागीदार हुए, अच्छे दिन की तैयारी के कुछ हम भी भागीदार हुए। गौरव का अनुभव होता है जो कठिनाई से नहीं डरे, कि गौरव का अनुभव होता है जो कठिनाई से नहीं डरे। आप सब लोगों को तो इसका पूरा अनुभव होगा ही, खूब लाइनों में लगे होंगे। अच्छे दिन की तैयारी के कुछ हम भी भागीदार बने, गौरव का अनुभव होता है जो कठिनाई से नहीं डरे। धीरज से ये जिम्मेदारी हम निभा गए उफ किए बिना, कि धीरज से ये जिम्मेदारी हम निभा गए उफ किए बिना। अब हर भारतवासी के ईमान जगाना बाकी है, कि अब हर भारतवासी का ईमान जगाना बाकी है। कि आगे फिर से कभी लाइनों में ना लगना पड़े, इसलिए अपना अपना ईमान जगा के रखिए। अगली पंक्तियां हैं कि हमने तो उन्हें पहुंचा ही दिया संसद की गलियारों तक, हमने तो जनता ने उन्हें पहुंचा ही दिया संसद के उन गलियारों तक। पर विकास की पटरी पर सरपट रेल चलाना बाकी है, पर विकास की पटरी में सरपट रेल चलाना बाकी है। और चुने हुए जनप्रतिनिधियों से संसद चलवाना बाकी है, और चुने हुए जनप्रतिनिधियों से संसद चलवाना बाकी है। और अंतिम कुछ पंक्तियां, आपको ज्यादा समय नहीं लूंगी, कि दुश्मन को जीत ही देंगे हम, दुश्मन को जीत ही देंगे हम, है मन में ये विश्वास मगर दुश्मन को जीत ही देंगे, ये है हमको ये विश्वास मगर घर में छुपे विभीषण को अभी समझाना बाकी है, और घर में छुपे विभीषण को अभी समझाना बाकी है। नए वर्ष में नव आशा के दीप जलाना बाकी है, राष्ट्र धर्म की हर दिल में एक अलग जगाना बाकी है। नए वर्ष में मंगल से आगे तक जाना बाकी है, और भारत को विकास की अग्रिम पंक्ति में पहुंचाना बाकी है। बाकी तो है और बहुत, बाकी तो है और बहुत, पर वक्त ही कुछ नाकाफी है, कि बाकी तो है और बहुत, पर वक्त ही कुछ नाकाफी है, कि मेरे पीछे कवियों की लंबी कतार एक बाकी है।